Hi guys, let's start. This is the next lecture on super quick revision. यहाँ पे what I'm going to be doing is a small topic. हम लोगों ने उसके ऊपर case studies भी कर लिए हैं. This is on value chain analysis. Now, हर एक company, mainly a manufacturing company, but this concept might be applied to every company. Now, every company does many activities. Some of them are too vital, which give them money. And some of them are extra activities, which might not give them money in a direct way, but help them to run the business in an effective way. This thing was thought of and converted into a model called as value chain analysis. Now, this is something that is used a lot in real life. This is something that is of great value to any business. You can do further studies. You can do MBA only in this particular part also, okay? There are some people who only specialize in trying to learn what is value chain, okay? So there is great detailing, okay? What you all need to be knowing, what do you mean by value chain? Value chain basically starts from the time the production starts and ends with the time when we have sold the product to the customer, along with any services that the customer might require after sales also. So, its beech ke andar, koi bhi activities agar hoti hain, we call such activities as primary activities. Okay. So, first set is your primary activities. Now, primary activities, there is nothing to remember. It all goes in a logical way. First thing is, aapko raw material chahiye. So, raw material is moving inside your factory. This is called as inbound logistics. Logistics means movement of goods, okay? So that is what we all call as the logistics. So inbound, something that is coming in. Obviously, material comes in, finished goods go out. So in activities ke andar, we try to talk of all those kind of activities which are involved in trying to bring the raw material inside. Jaise raw material kaise aata hai through trucks, refrigerated trucks hain ki normal trucks hain, okay? Kitna time lagta hai, loading, unloading, wo sab idhar aa jayega, okay? So all the activities which are incurred to bring the raw materials inside your factory taki it is readily available for consumption, okay? And obviously, somewhere or the other, suppliers ke saath apna jo relationship hai, that will also come. Although, complete thing of supplier will not be coming. Jo aapki purchasing policy hai, terms wagera hai, all those things will also be coming as part of secondary activities. I will be coming to that. But basically, how do you get the raw material? Aap log kidhar se material mangwate ho? Aapke 10 source hain, 50 source hain, national hai, international se bhi aap log raw materials wagera to wo mangwate ho, all those particular things, procedures involved, wo sab kuch iske andar aa jayega. Okay. These are activities concerned with receiving, storing and distributing the inputs to the production process. The relationship with suppliers is also a key component in this process. Second, operations. Obviously, ye aap logo ka manufacturing operations hai, which are basically raw materials machines ke andar dal denge, product bahar aa jayega. To wo sara ka sara process will be all coming under the head of operations. Yahan par obviously many other things can also be coming, okay? Ki aapke kitne log hain jo log production karte hain, fir aap log yahan pe aapke kya kya quality checks hain jo TQM wala funda jo aayega, okay, that will also be coming as part of this. These activities involve transforming inputs into the final products. Activities such as machining, packaging, testing, equipment maintenance, etc. Sab iske andar aa jayega. Uske baad outbound logistics. Ek bar aap logon ne finished goods bana diye in the previous activity, time for you to be distributing it, say to the wholesaler, to the retailer. Agar aap ek company ho, say which is having online presence, to aap log apne customer logo, you will be couriering the product. Okay. अगर आप लोग एक कंपनी हो से अमेजोन जो किंडल बुक्स बनाता है किंडल जो डिजिटल बुक्स होती हैं सो दैट टाइम आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स कोई फिजिकल चीज नहीं होगा इट विल बी द लिंक प्रोवाइडेड टू द यूजर ताकि दे कैन डाउनलोड दैट पर्टिकुलर बुक ओके सो समथिंग लाइक दैट ओवर हियर सो दीज एक्टिविटीज इन्वॉल्व कलेक्टिंग स्टोरिंग एंड डिस्ट्रीब्यूटिंग द प्रोडक्ट फ्रॉम द फैक्ट्री लाइन टू द एंड कंज्यूमर दिस मे इंक्लूड फिनिश गुड्स वेयर हाउसिंग डिलीवरी व्हीकल ऑपरेशन ऑर्डर प्रोसेसिंग एंड शेड्यूलिंग ये हो गया आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स डू रिमेंबर दिस इन रियल लाइफ इज समथिंग दैट इन्वॉल्व्स लॉट ऑफ प्लानिंग दिस इन्वॉल्व्स लॉट ऑफ कोऑर्डिनेशन ओके
कि हम लोग यहाँ से फिनिश गुड्स जो है वी आर सेंडिंग इट से थ्रू आर डिलीवरी व्हीकल्स. अपने को टाइम मालूम होना चाहिए कितना टाइम लगता है बिकॉज द अदर एंड पीपल विल बी वेटिंग टू गेट द डिलीवरी. ओके, सो दिस इज एवरीथिंग दैट इज कंसर्न विद ट्रांसपोर्टिंग द रॉ मटेरियल फ्रॉम योर फैक्ट्री टू द एंड यूजर. एज आई टोल्ड ऑनलाइन बिजनेस के अंदर इट माइट बी से द ऑनलाइन लिंक्स दैट आर प्रोवाइडेड. उसके बाद मार्केटिंग एंड सेल्स. आजकल की दुनिया में यू माइट हैव अ फालतू प्रोडक्ट बट इन केस यू विल सेल इट यू विल मेक इट स्लाइटली मोर अट्रैक्टिव. इट सेल्स यार. तो मार्केटिंग एंड सेल्स प्रोवाइड द मीन्स बाई विच कस्टमर्स आर मेड अवेयर ऑफ. ऑब्वियसली इसके अंदर एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा, प्रमोशन आ जाएगा, डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स आ जाएंगे, सेल्स फोर्स मैनेजमेंट. आजकल यहाँ पे जो पेमेंट ऑप्शन आते हैं दैट विल ऑल्सो बी कमिंग एज पार्ट ऑफ दिस. एक रूपे हो गया, पेटीएम हो गया, फोनपे हो गया, देर आर सो मेनी ऑप्शन. या योर डेबिट कार्ड, योर क्रेडिट कार्ड, दैट ऑल्सो फॉर्म्स पार्ट ऑफ योर सेल्स, राइट? ओके, एग्जाम्पल हम लोगों ने केस स्टडी किया था ऑफ स्मार्ट, इफ यू रिमेंबर. तो वहाँ पे हाउ मेनी ऑप्शंस यू ऑल कैन प्रोवाइड टू अ यूजर, ओके, वेन एवर ही इज पेइंग. ऑब्वियसली अगर ऑनलाइन होगा तो उसके अंदर चांसेस ऑफ फ्रॉड ऑल्सो बिकम लेस. जो कैशियर वगैरह थोड़ा सा पैसा गायब वो कर लेते हैं, वो वाली भी चीज़ थोड़ी सी कम हो ही जाती है वेन एवर इट इज से द ऑनलाइन पेमेंट. सर्विस. This includes activities relating to after-sale service like installation, repair and part replacement. Obviously, this is mainly applicable जहाँ पे products will require after-sale. Say that something like a phone or something. Okay. Example, अगर आप Flipkart का बात करो तो after-sale service, once you have purchased the product, तो उसके बाद जो आपका कस्टमर कॉल सेंटर है, all those particular things come as part of after-sale service. याद रखना, primary activities are those which are basically concerned with you purchasing the raw materials and ends with the customer buying and finally doing after sale service. Then what are secondary activities? Secondary activities help you might be in running primary activities in a proper way. These activities are not waste. It's not that in activities ki koi zarurat nahi. Chahiye beta, chahiye. We require these activities. First, procurement. Obviously, it could be procurement of machines, procurements of funds, प्रोक्योरमेंट ऑफ रॉ मटेरियल. एग्जाम्पल, आपको फंड्स प्रोक्योर करने की ज़रूरत है. सर कहाँ से उठाएं? डिबेंचर्स, प्रेफरेंस शेयर्स, इक्विटी शेयर्स. देर आर पीपल हु आर डूइंग दिस पर्टिकुलर जॉब फॉर यू कि फंड्स कहाँ से रेस करें. फ्रॉम इंटरनेशनल मार्केट्स, बॉन्ड से करें, कन्वर्टेबल बॉन्ड से करें. फिर फ्रॉम वे टू परचेज द मशीन्स एज अ इंटेग्रल पार्ट. मशीन्स आर बिग, यू शुड हैव टेक्निकल पीपल कि फ्रॉम वे टू परचेज द मशीन्स, यू विल रिक्वायर दैट. रॉ मटेरियल कहाँ से वो परचेज करें, व्हाट बी द क्रेडिट टर्म्स एक्सेट्रा, वो सब यहाँ पे आ जाता है. टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट. अभी तुमको समझ में आएगा, इन ईच एंड एवरी एक्टिविटी टिल नाउ टेक्नोलॉजी दीज डेज इज इन्वॉल्व एवरीवेयर. रॉ मटेरियल जब आप खरीदते हो तो कुछ ना कुछ यहाँ पे सिस्टम्स होंगे दैट विल टेल यू डिलीवरी कब आएगा. देर विल बी अ सिस्टम टू प्लेस द ऑर्डर. मैन्युफैक्चरिंग के अंदर मशीन्स माइट हैव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिक्वायर्ड. ओके, उसके बाद टू सेल. वेन एवर यू सेल यू विल रिक्वायर सम काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी टू मेक इट बेटर. एग्जाम्पल, सी दैट वन ऑफ योर प्राइमरी एक्टिविटीज इज सेल्स, राइट? तो सेल्स करने के लिए आप लोग को एडवर्टाइज वो करना पड़ेगा. वो चीज़ों के लिए भी से दैट इफ यू आर गोइंग टू बी डूइंग सोशल एक्टिविटी, द सोशल काइंड ऑफ द प्रमोशंस ऑन फेसबुक, ऑन इंस्टाग्राम, ओके, दैट इज नथिंग बट ट्राइंग टू यूज टेक्नोलॉजीज. टेक्नोलॉजीज दीज डेज इज वन बेसिक थिंग इफ यू वॉन्ट टू हैव अ स्केलेबल मॉडल. अगर आपको एक बड़ा मॉडल क्रिएट करना है, दैट इज समथिंग दैट इज रिक्वायर्ड. आप सोचो ना, अगर Amazon और Flipkart के पास टेक्नोलॉजी नहीं होता, वो लोग इतने बड़े स्केल के ऊपर कैसे काम करते हैं? आप Amazon का इफ़ यू विल ट्राई टू सी लाइक यू नो हाउ मेनी ऑर्डर्स दे ऑल प्रोसेस इन अ ईयर, इट इज़ सो हाई अक्रॉस द वर्ल्ड. टेक्नोलॉजी नहीं होता, वो लोग कैसे करते? टेक सो मेनी पेमेंट्स अक्रॉस द वर्ल्ड, डिस्चार्ज सो मेनी पेमेंट्स टू सो मेनी सेलर्स. इट्स नॉट अ ईजी जॉब, बट इट कैन नॉट बी मैन्युअल, इट हैज़ टू बी डन इन अ ऑटोमेटिक वे, दैट इज़ टेक्नोलॉजी. Technical knowledge, equipment, hardware, software, any other knowledge which is required in the transformation of inputs to outputs, or it can be actually any other activity also. Kidhar bhi technology chahiye to. Human resource management. You will understand that no company will be able to become big without proper skilled workers.
ट्रेंड पीपल, नॉलेजेबल पीपल. एक आईटी कंपनी भी है, उसको लोग चाहिए. ओके, आजकल बहुत सारा कोडिंग ऑटोमेटिक हो जाता है, लेकिन धीरे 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 न्यू थिंग्स कम आउट. अनलेस अंटिल यू हैव राइट पीपल फॉर इट, हाउ विल यू बिकम बिग, हाउ विल यू बिकम बेटर देन अदर्स. ओके, सो दिस इज दैट पर्टिकुलर पार्ट वेयर बाय सिलेक्शन ऑफ द ह्यूमन बींग्स, रिक्रूटमेंट, प्लेसमेंट, ट्रेनिंग, अप्रेजल, रिवॉर्ड्स एंड प्रमोशंस, मैनेजमेंट डेवलपमेंट एंड लेबर रिलेशंस. एंड लास्टली फर्म इंफ्रास्ट्रक्चर वेयर बाय अगर आपको प्रॉपरली सब कुछ करना है, आपको एक लीगल टीम की ज़रूरत है, अकाउंटिंग टीम की ज़रूरत है, एक फाइनेंस टीम की ज़रूरत है विच टेक्स केयर ऑफ द थिंग्स. ओके, सो बेसिकली दिस एक्टिविटी इज ऑल अराउंड ट्राइंग टू प्रोवाइड प्रॉपर काइंड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. ठीक है, अभी यहाँ पर आपको क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं इन एग्जाम्स. मेरे ख्याल से क्वेश्चन के अंदर टू टाइप्स ऑफ क्वेश्चन कैन बी कमिंग. वन इज प्लेन थियरी, वट आर द एडवांटेजेस ऑफ हैविंग अ वैल्यू चेन एनालिसिस, ओके एंड सो ऑन. सेकेंड थिंग इज अ केस स्टडी क्वेश्चन. आप लोग की केस स्टडी बुक के अंदर भी मेरे ख्याल से दो या तीन क्वेश्चन है ऑफ दिस. केस स्टडी के अंदर दे विल आस्क यू लाइक यू नो, वो लोग आपको एक कंपनी का डिटेल्स देंगे एंड दे विल स्टार्ट टू आस्क यू, आप इस कंपनी का प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटीज लिस्ट करो. ओके, एग्जाम्पल आई विल टेल यू, जस्ट अ क्रूड एग्जाम्पल. हमारा एक कोचिंग क्लास है अभी, वॉट कुड बी प्राइमरी एक्टिविटीज, इनबाउंड लॉजिस्टिक्स, बुक्स आता है. ओके, उसके बाद ऑपरेशंस. हम लोग कुछ मैन्युफैक्चरिंग तो करते नहीं है, सो ऑपरेशंस विल मीन टीचिंग टू द स्टूडेंट्स. आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स, हम लोग यहाँ पर अगर सपोज somebody buy say our crash courses, ओके, हम लोग जो रेगुलर लेक्चर्स हैं दैट तो वी ऑल डू नॉट सेल ऑन अ पेन ड्राइव, लेकिन अपने जो क्रैश कोर्सेज हैं दैट वी ऑल डू, तो सेंडिंग द पेन ड्राइव टू द कंज्यूमर दैट विल बी मीनिंग आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स. या फिर अगर सपोज कोई बच्चा क्लास के अंदर आ रहा है, देन यहाँ पे कुछ आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स वाली कोई बात ही नहीं होगी बिकॉज द कस्टमर इज कमिंग टू अस. ओके, बट जस्ट एंश्योर दैट सपोज वेन एवर दे कम ओवर हियर द लेक्चर स्टार्ट ऑन टाइम, वो सब कुछ ऑपरेशंस के अंदर वो आ जाएगा. अपार्ट फ्रॉम दैट इन दिस केस यहाँ पर आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स, क्योंकि वी आर अ सर्विस सेक्टर, शायद और कोई स्पेशल चीज़ ना आए. अपार्ट फ्रॉम दैट उसके बाद मार्केटिंग एंड सेल्स, वेन एवर यू ऑल टेक एडमिशन ओवर हियर वी शुड स्टार्ट टू इंश्योर दैट वी हैव मोर अमाउंट ऑफ पेमेंट ऑप्शंस फॉर यू. अपार्ट फ्रॉम दैट वी शुड ऑल्सो ट्राई टू इंश्योर दैट अगर सपोज लाइन बहुत बड़ा है ऑफ द स्टूडेंट्स सो वेटिंग टू टेक द एडमिशन, दैट टाइम वी हैव सम सिस्टम टू हैव द क्यू मूविंग फास्टर. आफ्टर सेल सर्विस, वंस योर कोर्स इज ओवर, इन केस यू हैव एनी डाउट्स यू ऑल कैन आस्क अस. ओके, सो ऑनेस्टली दिस वॉज मेड फॉर अ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, लेकिन दे माइट आस्क यू अप्लाई दैट टू एनी अदर सर्विस सेक्टर ऑल्सो. ओके, हम लोगों ने ऐसा क्वेश्चन स्मार्ट वाला वो किया हुआ है. तो दोज आर द टाइप्स ऑफ द क्वेश्चंस व्हिच दोज गाइस माइट आस्क यू. सो दैट टाइम यू टेक द थिंग्स ऑन केस टू केस बेसिस प्लीज. ओके, दैट इज समथिंग दैट इज रिक्वायर्ड. और वैल्यू चेन इज ऑनेस्टली वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट aspects of any business. So this is something that I try to think ICAI will try to give lot of weightage to study or case studies in a proper way before exams. Okay.